प्रदीप जी, आपका फोन बज रहा है, प्लीज आप फोन उठा लीजिए। प्रदीप जी, आपका फोन की घंटी बार बार बज रहा है, कृपया आप जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए। किसी को बहुत ही अर्जेंट बात करना है आपसे। कृपया आप जल्दी फोन उठाइए वरना आपका फोन कट जाएगा। आपका फोन की घंटी बार बार बज रहा है, कृपया आप जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए। पिकअप द कॉल। प्रदीप जी, पिकअप द कॉल।